मध्य प्रदेश में आंधी बारिश का दौर जारी है। भोपाल समेत कई जिलों में अचानक मौसम बदला। तेज हवाओं के साथ शहर के कई इलाकों में बिजली गुल हो गई। कई जगहों पर पेड़ और साइन बोर्ड भी गिर गए। इंदौर और रायसेन में भी तेज हवाओं के साथ बारिश हुई, जिससे लोगों को गर्मी से राहत मिली है। मौसम विभाग ने शुक्रवार को भोपाल, इंदौर समेत 40 से ज्यादा जिलों में आंधी बारिश का अलर्ट जारी किया है। इनमें 16 जिले ऐसे हैं जहां आंधी की रफ्तार 60 किलोमीटर प्रति घंटा या उससे ज्यादा भी हो सकती है। 8 जिलों में लू का अलर्ट है।